Okay, assalamu alaikum everyone. I think we are good to start the last session. Or aakhri session ke andar, what we need to do is aakhri session ke andar, bacho, we will be solving Feb March 2023 examination paper. Ye bada latest paper hai hamare paas. Or this is the paper jo नए पैटर्न के ऊपर है पेपर वन और अभी बड़ा मोस्ट रीसेंट पेपर है IGCSE का पेपर है ऑल्दो लेकिन आपके पास द सिलेबस इज सेम ठीक है सिलेबस आप लोग का दोनों का सेम है सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स स्टार्ट विद दिस पेपर रैंडमली आई एम राइटिंग द वैल्यूज ठीक है लेट्स स्टार्ट computer can be infected by malware. Spyware is one of the malware. Software activates webcam. Nahi. Software can detect when a password is being typed. Just give me a minute. Tick one of the box that shows the correct definition of the spyware. Software records all key presses and transmit to the third party. This is the best option that we have. Sirf password aur ye sab cheeze monitor nahi karta. Wo sare key presses bachcho monitor karta hai hamare paas. Jo bhi hum log key press kar rahe hain, wo monitor karta hai, observe karta hai aur aapke sender ko kya karta hai, send kar deta hai. Theek hai? Wo bol rahe bhai, in the table, do other malware aap log ko describe karne. Ab bachcho, there are many malwares that you can describe. Like one of them is Trojan horse, worm, virus, phishing, farming. Totally your call. Aapki marzi hai jo aap karna chahe. So I'm going, bacho, with bacho, ransomware first. Thoda sa different kar raha hu, taki aap log ko pata ho ransomware kya hota hai. This is the software. That. Stops user. From. Accessing. Their data an amount is required to access your own data. So that is what bachcho ransomware is all about. Another example that we can have over here is worm. So worm, bachcho, kya hota hai aapke paas? It's the software that self-replicates itself on a network consumes bandwidth or storage space ठीक है आगे बोल रहे हैं बच्चों के प्रॉक्सी सर्वर एंड फायरवॉल हैव सम सिमिलैरिटीज दो सिमिलैरिटी बतानी है एक डिफरेंस बताना है तो बच्चों सिमिलैरिटी कैन बी बोथ मॉनिटर्स
incoming and outgoing data both can stop unauthorized access. Both, एक और बता रहा हूं ताकि आप लोग के माइंड में रहे, both can keep log of traffic. ठीक है, तो बच्चों these are the similarities and difference की बात करें तो we are having many differences between both of them. फायरवॉल ज्यादा अच्छा होता है. अच्छा जी, ये तो मुझे पता ही नहीं था भाई. अब्दुल्ला बता रहे हैं फायरवॉल ज्यादा अच्छा होता है. भाई दोनों अलग अलग चीजें हैं बिल्कुल, दोनों के डोमेन डिफरेंट हैं बिल्कुल. ठीक है ना, तो अगर आपको एक टेम्पररी डाटा, एक सर्वर चाहिए जहां पे आप अपना डाटा स्टोर कर सकते हैं, जहां पे आप अपना लोड मैनेज कर सकते हैं, देन वी गो विथ प्रॉक्सी सर्वर. अगर आपको सिक्योरिटी चाहिए, आपका मेन मोटिव सिक्योरिटी है, देन वी गो विथ फायरवॉल. ठीक है, दोनों का मोटिव डिफरेंट है. ठीक है, तो हमने यहाँ पे बात करी डिफरेंसेस के अंदर. प्रॉक्सी सर्वर कैन हाइड यूजर्स आईपी एड्रेस बट फायरवॉल कैन नॉट. Proxy server can store a website in cache memory that speeds up the access time of a website. ठीक है, तो बच्चों you can write any of the points, कोई भी आप लोग दो तीन points लिख सकते हैं to score full marks. ठीक है भाई, moving forward. Identify whether the programming language used for a high level programming language. अच्छा जी, ऊपर है. A programmer has designed three-dimensional interactive computer game. They are going to develop a program for a game. The program needs to run efficiently, but it must also be developed as soon as possible. तो बच्चों बोल रहे हैं कि कौन सी लैंग्वेज चूज करनी चाहिए आपको. तो आई थिंक चॉइस के कोई मार्क्स नहीं है आपके पास. जो भी आप लोग चूज करें उसका रीजनिंग आप जो देंगे ना, वो मेन है. तो सिंपल वर्ड्स के अंदर हाई लेवल के एडवांटेज देते हैं, अगर लो लेवल चूज करें लो लेवल के एडवांटेजेस देते हैं. ये मर्जी है आशीर्वाद आपकी, आप लो लेवल के साथ भी जा सकते हैं. ये टोटली योर कॉल, कोई इसका तो मसला नहीं है. सो हाशिर भाई हाई लेवल के साथ जा रहे हैं, मैं भी हाशिर के साथ चले जाता हूँ हाई लेवल. सो इसके एडवांटेजेस क्यों ना ज्यादा है, तो आसानी हो जाएगी लिखने के अंदर. इजियर टू अंडरस्टैंड easier to write code, easier to debug, ठीक है. और इसके advantages क्या होंगे हमारे पास, and high level languages are machine independent languages. The game can be run on any of the computers. किसी भी computer के ऊपर आपका game run हो सकता है बच्चों. नहीं नहीं
दानिश बेटा जो मेरे अपने स्टूडेंट्स हैं, आई थिंक उनका तो कुछ कोई बहुत नॉमिनल चार्ज है, जो आउटसाइडर्स हैं उनको चार्ज है, उनके लिए चार्जेस हैं, जो मेरे अपने स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई ऐसा सच कोई चार्जेस नहीं है। अच्छा जी आगे बढ़ते हैं बच्चों। इफ द प्रोग्रामर चूजेस हाई लेवल लैंग्वेज दे कैन यूज अ कंपाइलर और इंटरप्रेटर। डिस्क्राइब द ऑपरेशन ऑफ अ कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर, मतलब एक्सप्लेन करना है बच्चों कंपाइलर को इंटरप्रेटर को, तो यू जस्ट नीड टू एक्सप्लेन। Check each line of code and convert them into an executable file. All at once. If no errors. If code contain errors, no executable file is generated. Interpreter ka bachcho executes line by line. If any error in the line execution halts until the error is रिमूव्ड। ठीक है भाई, कंपाइलर इंटरप्रेटर के बारे में हमने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया। थियोरिटिकल सवाल था, अच्छा सवाल था। मूविंग फॉरवर्ड, 8 bytes आर इक्वल्स टू हाउ मेनी निबल्स है भाई, मुझे क्या पता, चेक कर लेते हैं। तो बच्चों 2 nibbles आर इक्वल्स टू 1 byte। ठीक है, 2 nibbles इक्वल होती है 1 byte के, तो 8 किसके इक्वल होंगी बच्चों? अब आप लोग खुद बता दें, आप बताएं ना, आप लोग काफी खामोश बैठे हैं, आप लोग बताएं 8 bytes आर इक्वल्स टू हाउ मेनी निबल्स? 2 nibbles आर इक्वल्स टू, थैंक यू हाशिए, थैंक यू नबीहा, तो 16 nibbles। अच्छा जी 512 kb bytes आर इक्वल्स टू 0.5 mb bytes। 4 GB bytes is equals to 4 GB bytes. So we need to multiply 1024 को multiply करना पड़ेगा 4 से, तो this will become 4 0 24 into वो करेंगे हम, तो this will become 96. So 4096 mb bytes. ठीक है, हाउ आई परफॉर्म बच्चों दिस? मैंने यहाँ पे 1024 को मल्टीप्लाई करवा दिया विथ 4. ठीक है, तो जो भी आपके पास आया 4 into 4, यू पीपल नो दैट इज 16, 6 इधर 1 कैरी, देन 8 8 plus 1 9, देन आपको पता है 0 एंड देन 4. ठीक है, तो मैंने 1024 को मल्टीप्लाई करवा दिया विथ 4, तो दैट इज 1096. हाँ बिल्कुल अब्दुल्ला, पेबी और एक्सीबाइट और निबिल भी आपके सिलेबस का पार्ट है, ये आपके आपको पता होना चाहिए। अच्छा तौहीद इज आस्किंग सर 512 kilobytes, किलो लिखा हुआ था नहीं केबी लिखा हुआ था, भी डरा दिया तुमने। देखो मैं भी बाइट में कैसे हुआ, ये देखो वर्किंग स्पेस आपको गिवन है यहाँ पे 1024 kb bytes इज इक्वल्स टू 1 mb byte। ठीक है, अब वो बोल रहा है 512 किसके इक्वल होगी, 512
केबी बाइट्स किसके इक्वल होगी? ठीक है, तो कुछ भी नहीं करो, जस्ट डिवाइडेड बाय 1024 फोर्सेस को डिवाइड कर दो तो तुम्हारा रिजल्ट मिल जाएगा दैट इट विल बी 0.5 मे बी बाइट्स। ठीक है, बड़ा सिंपल सा सवाल था ये। खैर, वन एक्स बी बाइट बच्चों इज इक्वल टू डैश पी बी बाइट्स। तो देखिए द यूनिट्स आर लाइक दिस। अगर मैं आपको यूनिट की कैटेगरीज दिखा दूं ना ताकि आप लोग का माइंड क्लियर रहे ये यूनिट्स चल किस तरह रहे, ये आपका ना अभी अच्छा हो गया ये सवाल आ गया। लेट मी ओपन द सिलेबस ऑफ ओ लेवल्स, हियर यू गो। हियर यू गो। देखो भाई, तो ये सारे यूनिट्स हैं आपके, तो इनको अभी हम लोग हाथ के हाथ ना कर लेते हैं ना ताकि आपके माइंड में चीज रहे। 2 की पावर 10 इज इक्वल्स टू 1 केबी बाइट एंड दिस इज आल्सो इक्वल्स टू 1024 बाइट्स। ठीक है, अब सिमिलरली 2 की पावर 20 इज इक्वल्स टू 1 मेबी बाइट एंड दिस इज आल्सो इक्वल्स टू 1024 केआईबी केबी बाइट। 2 की पावर 30 इज इक्वल्स टू 1 जीबी बाइट एंड दिस इज आल्सो इक्वल्स टू 1024 मेबी बाइट। अब सिमिलरली 2 की पावर 40 इज इक्वल्स टू 1 टीबी बाइट एंड दिस इज आल्सो इक्वल्स टू 1024 गीबी बाइट्स। 2 की पावर 50 इज इक्वल्स टू 1 पीबी बाइट एंड दिस इज आल्सो इक्वल्स टू 1024 टीबी बाइट्स। 2 की पावर 60 इज इक्वल्स टू 1 एक्सी बाइट and this is also equals to 1024 pb bytes। ठीक है भाई, तो ये याद होना चाहिए भाई बच्चों, ये मैं अभी आप लोग के साथ शेयर भी कर देता हूं, इसको कॉपी करके ना पेपर में पेस्ट कर देता हूं ताकि आप लोग के साथ अभी ये शेयर कर दिया जाए। तो ये पता होना चाहिए। अब हम लोग अपना पेपर खोल लेते हैं जरा, दिस इज द पेपर दैट वी हैव, इसको मैं जरा कहीं पेस्ट कर दूं। हो जाओ भाई, ठीक है। अब बच्चों ये बोल रहे वन एक्सी बाइट्स इज इक्वल्स टू 1024 पीबी बाइट्स। ठीक है, तो ये बच्चों ये सारी यूनिट्स बिल्कुल अब्दुल्ला, दिस इज पार्ट ऑफ योर सिलेबस, आपका सिलेबस ये भी मैंने ओपन किया था, ये आपको पता होने चाहिए। मूविंग फॉरवर्ड, अब ये बोल रहा है बच्चों तीन डेटा, थ्री टाइप्स ऑफ एग्जांपल्स ऑफ डेटा दैट कैन बी स्टोर्ड इन रैम। रैम में आपको तीन तरह के डेटा के बारे में बताना है जो स्टोर हो सकता है बच्चों। तो करंटली रनिंग सॉफ्टवेयर्स ऑपरेटिंग सिस्टम इज ऑल्सो लोडेड इन रैम एंड डेटा टू बी प्रोसेस्ड। तो बच्चों वो भी कहां पे लोड किया जाता है, रैम में लोड किया जाता है। डिस्क्राइब द पर्पस ऑफ सेकेंडरी स्टोरेज, दो नंबर का सवाल है बच्चों। नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी परमानेंट स्टोरेज के लिए हम लोग यूज करते हैं।
for storing data permanently and instructions not required by CPU currently. So all these data bacho goes to secondary storage. नहीं नहीं दानिश कोई लीस्ट चांसेस नहीं है, इसी टाइप के क्वेश्चंस रिपीट करता है ओ लेवल्स के अंदर, ठीक है? तो रिपीटेशन बहुत ज्यादा होती है, आपके पास इसी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। अभी देखिए मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन कराया था बच्चों, तो वही देखिए पिक्सल का आपसे डेफिनेशन मांग ली, स्मॉलेस्ट एड्रेसेबल एरिया ऑन एन इमेज, एक इमेज के ऊपर स्मॉलेस्ट एड्रेसेबल एरिया, रेजोल्यूशन बोल रहे बच्चों एक्सप्लेन करो, नंबर ऑफ पिक्सल्स पर यूनिट एरिया। न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गया बच्चों, जबरदस्त। मैं भी चाह रहा हूं कि इस साल भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन आए, क्योंकि मैंने आप लोग को ट्रेन करा हुआ है, आप लोग को आता है। इमेज की रेजोल्यूशन है 1000x1000, कलर डेप्थ इज 2 bytes, कलर डेप्थ का मतलब एक पिक्सल के लिए कितनी बाइट्स चाहिए, 2 bytes चाहिए। गिव योर आंसर इन bytes, मतलब बच्चों कितना आसान सवाल दिया आप लोग को, मतलब काश आपके पास भी ये सवाल आ जाए। तो भाई 1000 × 1000 × 2, एक पिक्सल को कितनी बाइट्स चाहिए, 2 bytes। अभी आपका आंसर किसमें आया होगा, सर बाइट्स में आंसर होगा। आपको पता है व्हेन द बेसिस आर सेम, जीरोस ऐड कर लें तो दिस विल बिकम 1000000 × 2 एंड दिस विल बिकम 2000000, सो 2000000, ठीक है भाई, बाइट्स हमारा आंसर आ गया। कितना अच्छा सवाल था, ठीक है मूविंग फॉरवर्ड। अच्छा जी, एक फोटोग्राफर है बच्चों, डिसाइड टू परचेज सॉलिड स्टेट स्टोरेज टू बैकअप देयर इमेजेस। सॉलिड स्टेट स्टोरेज इज बाइनरी डाइनरी इलेक्ट्रॉन्स तो नहीं है वो, न्यूट्रॉन्स, नॉन वॉलेटाइल होता है बच्चों। सॉलिड स्टेट स्टोरेज इज नॉन वॉलेटाइल, दिस मीन्स दैट डेटा इज नॉट लॉस्ट व्हेन द पावर इज टर्न्ड ऑफ। सॉलिड स्टेट स्टोरेज इज मेड ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के अलावा ट्रांजिस्टर के भी ऑप्शन है, तो बच्चों ऑफकोर्स यू पीपल नो दे आर मेड अप ऑफ ट्रांजिस्टर्स, लॉजिक गेट्स दैट आर लेड आउट इन अ ग्रिड फॉर्मेट, दे आर ले आउट इन अ ग्रिड फॉर्मेट। गेट्स आर यूज टू कंट्रोल द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थ्रू द ट्रांजिस्टर, चेंजेस 1-0 के दरमियान चेंज होगा, 4 marks, ठीक है भाई माहिर, जबरदस्त सही जवाब है आपके। द फोटोग्राफर कॉम्प्रेसेस एन इमेज फाइल बिफोर इट इज ईमेल्ड, गिव वन रीजन वाय The file is being compressed. मतलब ऐसे सवाल आए ना बच्चों दिल भी खुश हो, to reduce file size. O levels में वैसे इतना तंग नहीं करेगा examiner, लेकिन हम लोगों ने हर तरह के questions देख लिए। Less storage, हाँ ठीक है you can write. देखो लेकिन less storage अब्दुल्ला यहाँ पे fit नहीं बैठेगा। अब तुम सोच रहोगे सर क्यों, वो बोल रहा है उसको email करनी है, फाइल को ईमेल करना है। हाँ तुम ये बोल सकते हो कि अटैचमेंट के अंदर वो उसका साइज कम हो जाए, फाइल का साइज रिड्यूस हो जाए,
या ट्रांसमिशन के अंदर उसकी बैंडविड्थ कम रिक्वायर्ड हो, लेस स्टोरेज, स्टोरेज को तो अब कोई कंसर्न नहीं रहा ना, हमें तो ईमेल करनी है, कंप्यूटर में तो स्टोर नहीं करनी मुझे वो, ठीक है। तो थोड़ा सा बस, थोड़ा सा अपना माइंड प्रेजेंट रखिएगा, थोड़ा सा बस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5, पैकेट हेडर बोल रहा है, बच्चों दो आइटम बता दो जो पैकेट हेडर में होते हैं। तो कुछ कोई क्वेश्चन हमने मिस तो नहीं कर दिया? तो दो आइटम्स ऑफ डेटा दैट इज कंटेन्ड इन डेटा आइटम इन पैकेट हेडर। हेडर में बच्चों क्या होता है आपके पास? हेडर में आपके पास होता है सोर्स, आईपी एड्रेस, आपके पास होता है बच्चों डेस्टिनेशन, आईपी एड्रेस, आपके पास होता है पैकेट सीक्वेंस नंबर, ठीक है। आइडेंटिफाई टू अदर एलिमेंट्स ऑफ अ पैकेट। तो बच्चों पैकेट के अंदर, पैकेट अब पहले पैकेट हेडर के अंदर बोल रहा था, अब पैकेट के अंदर बोला बच्चों पैकेट कंसिस्ट ऑफ टू थिंग्स, पेलोड एंड द हेडर। हेडर को बच्चों हम लोग वी ऑल्सो कॉल इट एज ट्रेलर एज वेल, ठीक है। तो पैकेट कंसिस्ट ऑफ टू थिंग्स, पेलोड एंड द ट्रेलर, या यू कैन ऑल्सो राइट हेडर एज वेल, ठीक है। आइडेंटिफाई वेदर अ सीरियल और पैरेलल। अ कंप्यूटर ए नीड्स टू बी डायरेक्टली कनेक्टेड टू अ राउटर दैट इज लोकेटेड इन अ डिफरेंट रूम। तो वो बोले बच्चों सीरियल डेटा ट्रांसमिशन के साथ जाना चाहेंगे आप या फिर पैरेलल के साथ जाना चाहेंगे? टोटली अब बच्चों आपकी मर्जी है, दोनों के ऊपर आप लोग को फुल मार्क्स मिलेंगे। तो आई एम गोइंग विद सीरियल, ठीक है। रीजन बता दूंगा बच्चों मैं यहां पे, डेटा विल अराइव इन ऑर्डर, एक ऑर्डर में ही सीरियल वन बाय वन चलेगा, ठीक है। हाशिर ने एक पॉइंट लिख दिया डेटा, अच्छा पॉइंट है, नोट कर रहा हूं मैं यहां पे, कैन नॉट बी स्क्यूड, मिक्स नहीं होगा ज्यादा, हो सकता है लेकिन बहुत कम चांसेस होते हैं, ठीक है। फर्दर लेस लाइकली टू हैव एन एरर सूटेबल फॉर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन, ठीक है। बच्चों आगे बढ़ते हैं, दो नंबर, अ कनेक्शन विल ऑल्सो यूज फुल ड्यूप्लेक्स डेटा ट्रांसमिशन। डिफाइन फुल ड्यूप्लेक्स डेटा ट्रांसमिशन, बच्चों बता दें, डेटा ट्रांसमिशन इन बोथ डायरेक्शंस एट द सेम टाइम, दिस इज फुल डुप्लेक्स डेटा ट्रांसमिशन, ठीक है। हाशिर आपका जवाब भी ठीक है। अच्छा जी, मूविंग फॉरवर्ड, डेटा ट्रांसमिट किया गया है बच्चों, इवन पैरिटी चेक अप्लाई किया गया, बोले पैरिटी बिट बता दो, तो 1 2 3 4, सो दिस विल बी ऑफ कोर्स 0, सारी 0 है बच्चों, इवन पैरिटी चेक है, आपको पता है 0, मैं आपको पहले भी कितनी दफा क्लास में भी बता चुका हूं कि 0 एक इवन पैरिटी मतलब इवन नंबर है, ठीक है। मैंने आप लोगों को क्लास में सवाल भी किया था एंड मोस्टली आप लोगों ने जवाब नहीं दे पाए थे, आप लोग, मैंने बोला था इवन नंबर्स क्या होते हैं, यू पीपल वर्ड लाइक सर 2 4 6 एंड सो ऑन, एंड आई वाज लाइक कि नहीं भाई गलत जवाब है, तो इवन नंबर्स स्टार्ट फ्रॉम 0, रिमेंबर दैट।
Explain how a parity block check might detect an error in transmission that would not be detected by a parity byte check. तो देखें बच्चों, मैंने जो अभी सवाल करवाया था, खैर मैं अभी फॉर द फर्स्ट टाइम मैं ये क्वेश्चन देख रहा हूं, तो सेम क्वेश्चन देखें उन्होंने हिट किया हुआ है. सो इफ बिट्स आर इंटरचेंज्ड, उस केस में बच्चों इट वोंट बी एबल टू डिटेक्ट पोजिशन ऑफ बोथ बिट्स विल बी हाईलाइटेड. अब एरर कहां पे है बच्चों, यू कैन नॉट डिटरमाइन. तो आपका ब्लॉक पैरिटी, अगर आपका दो बिट्स आपके इंटरचेंज हो जाती है, ट्रांसपोज हो जाती है, तो यू आर नॉट एबल टू डिटेक्ट दैट एरर. ब्लॉक पैरिटी आ गया बच्चों, बोला आइडेंटिफाई करो. इवन पैरिटी चेक अप्लाई हुआ भाई, पहले मैं आई एम ट्रेवलिंग बच्चों रॉ वाइज, 1 2 3 4 फाइन, 1 2 फाइन, 1 2 3 4 फाइन, 1 2 3 4 5 6 फाइन, 1 2 3 हियर यू गो, पकड़ लिया भाई बाइट नंबर 4. ठीक है, आगे भी चेक कर लो कहीं से ज्यादा एरर ना हो. 1 2 3 4 1 2 3 4 फाइन. अब बच्चों कॉलम वाइज चेक करने हमने, 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 3 बिट नंबर इज 6. सो बिट नंबर इज 6, बाइट नंबर इज 4. ठीक है, तो इसने यही सवाल किया था कि आप बिट नंबर, आप पहले रॉ वाइज चल लें, पहले कॉलम वाइज चेक कर लें, जो भी इन दोनों का इंटरसेक्शन होगा, एक्चुअली दिस इज द बिट बचो दैट इज इन एरर. ठीक है, अच्छा जी, अब वो बोल रहे बच्चों दो फंक्शन बता दो वेब ब्राउजर के. तो वेब ब्राउजर बच्चों कैन अलाउ, एक फंक्शन उसने बता दिया, रेंडर करता है बच्चों हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज को टू डिस्प्ले एंड स्टोर कुकीज. इसके अलावा बताना है आपने, अलाउ मल्टीपल पेजेस टू बी ओपन टुगेदर स्टोरिंग बुकमार्क्स या व्हाट यू कॉल योर फेवरेट्स. ठीक है भाई, वेब ब्राउजर के फंक्शन हो गए. आइडेंटिफाई टू वेज that cookie can be used to enhance user's experience of this website. तो बच्चों वो आपके पास आपका storing account information account details बच्चों, अगर आपके पास cookies store कर लें, account preferences store कर लें, आपके पास स्टोर रीसेंट परचेजेस आपके पास स्टोर कर लें, स्टोर अकाउंट प्रिफरेंसेस. ठीक है, तो कुकीज कैन हेल्प यू अलॉट स्टोरिंग पासवर्ड. हाँ, अकाउंट इंफॉर्मेशन के अंदर, डिटेल्स के अंदर आ जाएगा माहिर ये सब चीज है. ठीक है, मूविंग फॉरवर्ड. अच्छा जी, पता नहीं क्या है बच्चों, बोला रोबोट एक काम कर रही है, डाइनरी वैल्यू गिवन है और बाइनरी भी आई गेस गिवन है, आपको हेक्साडेसिमल कैलकुलेट करनी है. बाइनरी को हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट कर लें, चार का पेयर, चार का पेयर, दिस विल बी F1 1F.
आपको बाइनरी कैलकुलेट करनी है बच्चों, बाइनरी गिवन है 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 128 प्लस 16 अगर मैं ऐड करूंगा तो आई थिंक 140 से ज्यादा चला जाएगा, ये हो जाएगा 2, हाँ ज्यादा हो जाएगा, प्लस 8, 8 प्लस करा तो ये हो गया 136, 136 प्लस 4, 140 रिमेनिंग बिट्स, 0. डाइनरी वैल्यू कैलकुलेट करनी है बच्चों, आपको गिवेन है यहां पे 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 and 128. तो 64 64 प्लस 16 दैट विल बी 80. 80 के बाद बच्चों 8 और 2 ऐड करना है, दैट विल बी 90. तो द बाइनरी वैल्यू बच्चों विल बी 90. एंड द लास्ट वन हमें बाइनरी गिवन, अगेन बाइनरी कैलकुलेट करना है, तो हेक्साडेसिमल गिवन है, ज्यादा आसान है. 8 का बाइनरी विल बी 1000 एंड 7 का बाइनरी 1110. ठीक है भाई, सो आई थिंक वी आर डन. वर्किंग की हमें रिक्वायरमेंट हुई नहीं बच्चों, तो हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया. 4 नंबर अवॉर्ड कर रहे हैं हमें. ठीक है भाई, मूविंग फॉरवर्ड आगे बढ़ते हैं. ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे. अब लेट्स सी सर, व्हाट इज मूवमेंट? मेरा कंसर्न नहीं आशित, कोई रोबोट मूवमेंट कर रही होगी. अगर वो पूछता मूवमेंट को एक्सप्लेन करो तो हम करते हैं, फिर देखते क्या है. लेकिन देर इज नो नीड, वो कुछ बता रहे कोई मूवमेंट हो रही है रोबोट की, वी डोंट नीड टू वरी अबाउट दैट. ठीक है, लेट्स सी, डिस्क्राइब व्हाट इज मेंट बाय बच्चों रोबोटिक्स. तो बच्चों रोबोटिक्स को एक्सप्लेन करना है, कर देते हैं. दिस इज द कंस्ट्रक्शन and design of robots to perform different tasks. ठीक है, तो दैट इज बच्चों कॉल्ड रोबोटिक्स. अब बच्चों एक क्वेश्चन आ गया हमारे पास यहां पे, थ्योरी का क्वेश्चन है. मैं आप लोग को पता है, आप थ्योरी के क्वेश्चंस को बस सिर्फ मेजर पॉइंट्स आप लोग को लिखवा दूंगा ताकि आप लोग का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए करना क्या है. और रोबोट इज, जस्ट गिव मी अ मिनट, अच्छा जी, अ रोबोट हैज अ सेंसर एंड अ माइक्रो प्रोसेसर. अ रोबोट विल मूव फॉरवर्ड कंटिन्यूअसली अंटिल इट डिटेक्ट्स एन ऑब्जेक्ट लेस देन और इक्वल्स टू 10 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ इट. इफ एन ऑब्जेक्ट इज लेस देन और इक्वल टू 10 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ इट, रोबोट विल टर्न 90 डिग्रीज राइट, इट देन ट्राइज टू मूव फॉरवर्ड अगेन. एक्सप्लेन हाउ माइक्रो प्रोसेसर एंड सेंसर बच्चो इज गोइंग टू ऑटोमेट दिस रोबोट. तो बच्चों वही वाली बातें हैं. अब यहाँ पे सेंसर कौन सा यूज करेंगे आप लोग? एक ऑब्जेक्ट डिटेक्ट करना है तो आई थिंक सबसे अच्छा है हमारे पास इंफ्रारेड सेंसर है. ठीक है, अगर एक ऑब्जेक्ट आपके रास्ते में आपको डिटेक्ट करना है तो इंफ्रारेड सेंसर इज द बेस्ट ऑप्शन दैट वी हैव. तो हमने यहाँ पे बता दिया बच्चों, रोबोट विल यूज इंफ्रारेड sensor to detect
object. Value from sensor will be passed to ADC and digital value will be provided to the processor. अब प्रोसेसर बच्चों एग्जामिन करेगा हमारे पास प्रोसेसर विल कंपेयर द वैल्यू विद अब यहां पे आप लोग प्री स्टोर्ड वैल्यू नहीं लिखेंगे हम लोग हर दफा लिखते थे ना कि प्री स्टोर्ड वैल्यू से कंपेयर करता है अब यहां पे हम लोग वी आर नॉट गोइंग टू राइट प्री स्टोर्ड वैल्यू यस वी कैन राइट एडीसी एडीसी तो लिख सकते हैं फुल फॉर्म लिख दो अच्छी बात है लेकिन एडीसी भी लिख सकते हो कोई इश्यू नहीं है ये तो बहुत कॉमन वोकैबुलरी है हमारे पास ठीक है हाँ तो बच्चों अब यहाँ पे आप लोग ये होता है ना प्रोसेसर कंपेयर करेगा विद द प्री स्टोर्ड वैल्यू अब यहाँ पे प्री स्टोर्ड नहीं लिखेंगे आपको वैल्यू बता दी एग्जामिनर ने क्या लिखेंगे एनीवन आपको प्री स्टोर्ड वैल्यू बता दी एग्जामिनर ने 10 एक्सीलेंट तो वी आर गोइंग टू राइट 10 सेंटीमीटर ठीक है प्रोसेसर विल कंपेयर द वैल्यू विद 10 सेंटीमीटर और बच्चों अब आप बता देंगे यहां पे इफ देख लें इफ द वैल्यू इज लेस देन If an object is less than, पहले तो object है. If no object, पहले तो no object की बात कर लें. If no object robot will continue to move forward. If object is detected, and is less than 10 centimeter, then a signal will be sent to actuator, physical काम actuator perform करते हैं, a signal will be sent to actuator to move robot 90 degree, ठीक है, और वही वाली बात बच्चों, if object is greater than 10 सेंटीमीटर सिग्नल 10 सेंटीमीटर पे क्या था ग्रेटर देन के ऊपर इफ इट इज लेस देन इक्वल्स टू अंटिल इट इज ऑब्जेक्ट दैट इज लेस देन और अगर ग्रेटर देन है और लेस देन इक्वल्स टू 10 सेंटीमीटर रोबोट अच्छा ग्रेटर देन पे कुछ नहीं करना वो आगे मूव ऑन करती रहेगी ठीक है अगर ग्रेटर देन है तो आपका वो आगे आपकी रोबोट मूव करती रहेगी एंड द होल प्रोसेस विल
continue until system is turned off. ठीक है भाई. सर वी आर राइटिंग इंफ्रारेड सेंसर, सो देयर इज अ नीड टू राइट द सेंसर इज एक्टिव और पैसिव. नहीं नहीं सिर्फ इंफ्रारेड इज ओमेस फाइन, एक्टिव पैसिव क्या गुड तुम्हें पता है, लेकिन आप सिर्फ इंफ्रारेड लिख दो दैट्स मोर देन फाइन. गुड गुड, तुम्हें ये इतना तुमने डेप्थ में पढ़ा हुआ है, गुड जबरदस्त. अच्छा जी आगे बढ़ते हैं बच्चों. इतनी जल्दी 75 मार्क्स का पेपर कैसे हो गया भाई? 75 मार्क्स ही थे ना इस पेपर के, एक दफा चेक कर लें. द पेपर इज ऑफ 75 मार्क्स. आखिरी क्वेश्चन बच्चों आता है हमारे पास. देखिए एक घंटे में हो जाएगा पेपर आप लोग का, आप लोग का भी जल्दी हो जाएगा याद रखिएगा. लेकिन बस फिर क्या करना है, रिवाइज करेगा, चीजों को गो थ्रू करेगा अच्छी तरह, उसको और एम्फसाइज करेगा कहां पे कहीं गलती तो नहीं कर दी, और बेहतर से बेहतर अपने आंसर को करने की कोशिश करेगा. Describe the characteristics of an AI. Explain how the program will use an AI. A robot needs to find its way through the different puzzles. Each puzzle has a series of paths. The robot needs to follow and find the end of the puzzle. The puzzle contains dead ends and obstacles, so the robot needs to decide which way to go. Describe the characteristics बच्चों of an AI. तो AI बच्चों आपके पास has the ability to learn from past experiences ability to create rules by its own ability to make a decision ability to reason works on past data and वही वाली बात हुई खैर experiences. ठीक है भाई. Explain how the program will use an AI. AI will use machine learning algorithm collects data about the path robot follows so that none of the path is repeated, store the obstacles and dead ends store successful paths as well repeat the task again and again to learn the whole map and
follow successful path only. ठीक है भाई, तो बच्चों दैट्स इट. ये हमारे पास एक अभी रिसेंट एग्जाम का पेपर था P1 का. आपका पेपर भी आसान ही आएगा, इजी आएगा, ज्यादा टेंशन की आप लोग को जरूरत नहीं है P1 की. देखिए आप P1 की तैयारी कैसे करना है आप लोगों ने, क्लास के मेरे लेक्चर्स आप लोग के पास अवेलेबल है, उसको अच्छी तरह गो थ्रू करें. आप लोग को मैंने ये जो गेस्ट पेपर के तौर पे सारे पास पेपर्स अभी मैं आप लोगों को PDF बना के दूंगा, वो आप लोग बच्चों क्या करें, उसको अच्छी तरह गो थ्रू करें, वो क्वेश्चंस को अच्छी तरह गो थ्रू कर लें एक दफा. एंड मोस्ट लाइकली अभी मैं काम कर रहा हूँ, शायद आज या कल मैं रिविजन गाइड एक बना लूंगा, छोटी सी रिविजन गाइड, ताकि आप लोग को जो चीजें मेमोराइज करनी है उसको सेपरेट कर रहा हूं मैं, तो वो मोस्ट लाइकली आज रात तक वो आप लोग के साथ शेयर कर दूंगा, तो वो रिविजन गाइड को मेमोराइज कर लेगा. एंड दैट्स इट, P1 इज एन ईजी जॉब, आसान रहेगा. P2 के लिए बच्चों बातें करेंगे, उसके ऊपर प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे बहुत सारे इन द अपकमिंग वर्कशॉप. सो बेस्ट ऑफ लक. बाकी इंशाल्लाह अगर किसी भी क्वेश्चन या किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम आती है तो आई विल बी अवेलेबल ऑनलाइन, मैं अवेलेबल हूँ, व्हाट्सएप पे आप लोग को अपडेट करता रहूंगा. बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू. आई होप आप लोग को आज का सेशन पसंद आया होगा, आप लोगों ने काफी चीजें लर्न करी होंगी, काफी चीजें आपने अंडरस्टैंड करी होंगी, आपको क्वेश्चन के अंदर किस तरह अटेम्प्ट करना आपको वो चीज भी आइडिया हुआ होगा. ठीक है, हाँ अब्दुल बासित आई विल सेंड. अच्छा सर, डिजिटल करेंसी की का कितने मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है? डिजिटल करेंसी के ऊपर आई थिंक 7-8 मार्क्स का क्वेश्चन हिट कर सकता है. इनपुट आउटपुट डिवाइसेस में प्रिंसिपल्स याद करने, नहीं, देखो एक वापस से मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, वापस से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, रीएक्सप्लेन कर रहा हूँ. ब्रिटिश काउंसिल की पता नहीं किसी ने ईमेल करके पता नहीं क्या निकाल दिया और उनको बता दिया कि भाई इस बार जो है वो याद नहीं करना. उसने ब्रिटिश काउंसिल का रिप्लाई मैं आपको बताता हूँ कि रिप्लाई क्या था कैम्ब्रिज का. कैम्ब्रिज का रिप्लाई वॉज कि आपको वर्किंग याद नहीं करनी, लेकिन आपको पता होना चाहिए एक डिवाइस काम किस तरह करती है. ठीक है ना, तो अब आप लोग खुद समझदार है, कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है. उसने रेफरेंसेस भी दिए क्वेश्चंस के, ये क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, तो उसमें उसने रेफरेंसेस के अंदर बच्चों वही क्वेश्चन मेंशन करें कि आपके पास आपको अगर अंडरस्टैंडिंग होगी एक डिवाइस काम किस तरह करती है तो आप कर सकते हैं काम. ठीक है, अच्छा जी, अनदर नबिया इज आस्किंग कि सर पॉइंट्स में आंसर लिख सकते हैं. मैं पहले भी बता चुका हूं, देखिए 3 नंबर का सवाल आए आपको तीनों पॉइंट आते हैं, पॉइंट्स में लिखो. 3 नंबर का सवाल आए आपको सिर्फ 2 पॉइंट माइंड में पैराग्राफ फॉर्म में लिखे, उसको घुमाएं एग्जामिनर को. ठीक है, चलें, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़. वो मैं वर्कशीट में इंक्लूड करूंगा, ठीक है, बस वो देख लो, दैट्स मोर देन फाइन. ठीक है अब्दुल बासित, अल्लाह हाफिज़.